पंधरा एप्रिलच्या सकाळी नागपूरमधील अविनाश भुसारी यांच्यावर झालेल्या गोळीबाराने संपूर्ण शहर हादरले आहे आता या घटनेतील आरोपींना मदत करणाऱ्यांचीही पोलिसांनी बिंग फोडले आहे नागपूरच्या सिमरन रोहित लोखंडे आणि ऋषभ हरीश वानखडे या दोन आरजनांना पोलिसांनी अटक केली असून त्यांनी आरोपींना आश्रय आणि प्रवासाची व्यवस्था करून गुन्ह्यात अप्रत्यक्ष सहभाग घेतल्याचा आरोप आहे पंधरा तारीख सोबत अविनाश भुसारी इथे फायरिंग उभे ते हुआ था उसमें जो मदद करने वाले थे एक सिमरन रोहित और इन्होंने उनको अपने घर में आश्रय दिया था जो आरोपी थे वो गुने में उनको आश्रय दिया था उसके बाद उनको भगाने के लिए यहाँ से एक गाड़ी कार प्रोवाइड की थी जिसमें वो नागपुर से बदनेरा तक उनको छोड़ने के लिए गए थे फिर वहां से उन्होंने बडनेरा रेलवे स्टेशन से बडनेरा से भुसावल तक उनका टिकट भी यूपीआई आई डी अपनी यूज करके बनवा के दिया था उसी प्रकार दस हजार रुपए उसके अकाउंट में ट्रांसफर किए थे हाँ ये उनके माउसी के लड़के हैं जो आरोपी है इनके माउसी के लड़के हैं ये अपने रिश्तेदारी निभा रहे थे उनको मदद करके उनको उन्होंने आश्रय दिया और भगाने के लिए मदद की है आ, कार जो यूज की थी वो कैब थी उसका अभी तक तो पता नहीं लगा है लेकिन वो जल्दी हम उसका भी ये कर लेंगे तपास कर लेंगे अभी तक ये गुने में तीन बड़े आरोपी और एक विधि संघर्ष बालक को अटकी गई है इस घटना में बाबू हिरनवार बंटी हिनरवार और हिरनवार गैंग आ, ये उभर के सामने आ रहे है मेन यही आरोपी है इसमें और उसके साथ दस से बारह लोग शामिल है इसमें। पकड़े हुए दो आरोपी के नाम है सिमरन रोहित लोखंडे और ऋषभ हरीश वानखेड़े ये आरोपी जो मुख्य आरोपी है उनके रिश्तेदार है इन्होंने आरोपी को अपने घर में आश्रय दिया उनको भगाने में मदद की उसी प्रकार उसके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करके उनको या हत्येच्या गुंड्यातील गुंतागुंतीच्या जाड्यात आता नातेवाईकांचा गुन्हेगारांना पळून लावण्याचा प्रयत्न केल्यामुळे कायद्याच्या कसाट्यात अडकलेल्या या दोघांविरोधात पोलिसांची चौकशी सुरू आहे पुढील तपासात आणखी किती जणांची नावे बाहेर येतात याकडे सर्वांचे लक्ष लागले आहे